1042 FPS। ये ये जो गन है ये आउट ऑफ बॉक्स है, अभी तक मैंने इसको ट्यून नहीं किया। इसका रेगुलेटर जो है अराउंड 65 बार के ऊपर सेट है, 25 इंच बैरल है। और जो लो प्रेशर रेगुलेटर है वो 110 PSI के ऊपर है, अराउंड आपके लिए 7-8 बार के ऊपर है। तो ये आउट ऑफ बॉक्स है। इसकी बैरल को भी मैंने क्लीन नहीं किया अभी। तो इसको हम थोड़ा सा चलाएंगे और उसके बाद आइडिया लेंगे कि क्या ग्रुप आता है। 1042, 1046। स्कोप को रीजीरो किया है मैंने, और अब मैंने इसका जीरो स्टॉप ऑन करना है ताकि मुझे बाद में प्रॉब्लम ना हो। तो जिसके लिए मैं इसके ये 3 स्क्रू हैं, इनको मैंने खोला और उसके बाद जनाब मैंने इसका जीरो स्टॉप मैंने ध्यान से ऑन कर दिया। जीरो स्टॉप ऑन है। अब मैं इसका ग्रुप लेता हूँ 50 और 460 के ऊपर। चलो जी। एक्चुअली ज़रा स्कोप को ज़ीरो करना मुश्किल लग रहा था क्योंकि डिजिटल स्कोप है, इसलिए हमारे थोड़ा सा टाइम लग रहा है। अभी मैं 100 पे ग्रुप लूँगा और जो 18 ग्रेन के साथ वेलोसिटी आ रही है 928 है मजल। उसके बाद 902 है 10 यार्ड के ऊपर, 868 है 20 यार्ड के ऊपर। एक्चुअली टाइम ज़्यादा लग रहा है स्कोप की वजह से। स्कोप है डिजिटल, बरिस का नया मॉडल है, तो अभी इसका मुझे इतना एक्सपीरियंस नहीं है। लेकिन ये है कि उसके स्पीड एंड बैलिस्टिक कोफिशिएंट के साथ 50 to 100 यार्ड तक मैंने उसको कॉन्फ़िगर कर लिया है। तो लेकिन ये है कि ये आउट ऑफ द बॉक्स गन है। अभी मैंने इसके ना बैरल साफ किए है ना मैंने कुछ और किया है, सिंपल रेगुलेटर को मैंने कम किया है और 930 FPS 18 ग्रेन के साथ ग्रुप दे रही है। अभी हम देखते हैं 100 यार्ड के ऊपर, और उसके बाद 50 यार्ड के ऊपर भी हम ग्रुप लेंगे। जो वो 1 यार्ड का ग्रुप है जी, 15 पैलेट्स हैं, एक ही होल के अंदर से गए हैं। ये जो है एक फ्लायर गया, इसको मैंने पहले बता दिया था आपको कि ये ऊपर जाएगा। रीज़न ये थी कि जब मैं इसको लोड कर रहा था तो स्टक हो रहा था। तो ये ऑलमोस्ट हाफ इंच का ग्रुप है। अभी बाकियों पे भी हम लेंगे और बताएंगे आपको। अब 100 पे चलते हैं। दोनों टाइप के टेबल है ना।
Zainab. Fire timer off. Fire timer on. चलिए इसको जूम आउट करते हैं. Fire. Fire full. Fire full. Fire timer on. गंदे pellets. Flyer. Like and follow.
Fire timer on. लॉस्ट ही डायरेक्शन इसकी, वैसे उस डायरेक्शन में रख के ना